काश ये लोग मुझे भी सपोर्ट खोली है मैंने। करें। जिस तरह बड़े बड़े सेलिब्रिटीज को अंधा सपोर्ट मिलता है ना, वैसा ही थोड़ा सा सपोर्ट अगर हम छोटे क्रिएटर को मिल जाए तो शायद मैं भी थोड़ा चमकने लगूं। शायद आप लोग चाहते नहीं, या फिर सोचते हो कि एक फॉलो से क्या ही होगा यार, पर सच मानो आपका वही एक फॉलो मेरे लिए सब कुछ बन सकता है। ये दिखाओ, ये पूरे बोर्ड इसके खुले पड़े हैं, जो कि यहाँ पर टकरा रहा है। ये अंदर की साइड में ये मैग्नेट पिन जख्म आया है, ये इसी की वजह से आया है। ये सारा इसी से टूटा है, अब ये खुल गया है। शुक्र अल्लाह का, ये टाइम पे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।